हेलो दोस्तों, आज के करंट अफेयर्स के क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, रेड प्लस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह यूएनएफसीसीसी के अंतर्गत परिभाषित एक तंत्र है जो विकासशील देशों को निर्वनीकरण एवं वन निम्नीकरण में कमी द्वारा उनके उत्सर्जन कटौती के लिए प्रेरित करता है। रेड प्लस पहलों में शामिल वन कार्बन भागीदारी सुविधा तथा वन निवेश कार्यक्रम में की मेजबानी यूएनडीपी द्वारा की जाती है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? देखिए, जो इसका स्टेटमेंट फर्स्ट है वो सही है। ठीक है, देखिए रेड प्लस यूएनएफसीसी के अंतर्गत परिभाषित एक तंत्र है जो विकासशील देशों को निर्वनीकरण एवं वन निम्नीकरण में कमी द्वारा उनके उत्सर्जन कटौती के लिए प्रेरित करता है। रेड प्लस पहलों में शामिल वन कार्बन भागीदारी सुविधा तथा वन निवेश कार्यक्रम की मेजबानी वर्ल्ड बैंक द्वारा की जा रही है, न कि यूएनडीपी द्वारा। देखिए, हिमालयी राज्यों के लिए चलाया जा रहा है निर्वनीकरण एवं वन निम्नीकरण से होने वाले उत्सर्जन में कटौती परियोजना के क्रियान्वयन की अवधि को जुलाई 2020 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। देखिए, रेड प्लस परियोजनाओं का कार्यान्वयन एकीकृत पर्वतीय विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र एवं भारतीय वानिका अनुसंधान और शिक्षा परिषद द्वारा संयुक्त रूप से चलाया जा रहा है। इसकी जो शुरुआत हुई थी वर्ष 2016 में मिजोरम राज्य से की गई थी। इसे हिमालयी राज्यों में निर्वनीकरण एवं वन निम्नीकरण हेतु उत्तरदायी कारकों के विषय में कार्यवाही करने के लिए शुरू किया गया था। हालांकि इस कार्यक्रम का समय सीमा वर्ष 2018 में समाप्त हो गई थी, परंतु इसके महत्व तथा योगदान को देखते हुए इस अवधि को जुलाई 2020 तक बढ़ा दिया गया है। देखिए, इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्षमता निर्माण करना है। हिमालय क्षेत्र में स्थानीय समुदाय ईंधन और आजीविका के लिए वनों पर निर्भर रहते हैं। स्थानीय समुदायों के वनों पर रहने के कारण निर्वनीकरण एवं वन निम्नीकरण को बढ़ावा मिलता है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, भारत में मृत्यु दंड वार्षिक सांख्यिकी रिपोर्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वर्ष 2019 में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा मृत्यु दंड के 25 मामलों पर सुनवाई की गई। वर्ष 2019 में सत्र न्यायालयों द्वारा 102 व्यक्तियों को मृत्यु दंड दिया गया। वर्ष 2019 में यौन अपराधों के मामलों में मृत्यु दंड की प्रतिशतता 52.94 थी। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? देखिए, जो इसका स्टेटमेंट सेकंड और थर्ड है वो सही है। ठीक है, देखिए, हाल ही में राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय द्वारा जारी रिपोर्ट में यह तथ्य प्रकाश में आया है कि पिछले कुछ वर्षों में यौन अपराधों के मामलों में मृत्यु दंड दिए जाने की संख्या में वृद्धि हुई है। ठीक है, देखिए, राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय के प्रोजेक्ट 39A के द्वारा जारी भारत में मृत्युदंड वार्षिक सांख्यिकी नामक रिपोर्ट में बताया गया है कि वर्ष 2019 में यौन अपराधों में हुई हत्याओं के मामलों में मृत्युदंड दिए जाने की संख्या में पिछले 4 वर्षों में सर्वाधिक वृद्धि हुई है। देखिए, वर्ष 2019 में देश के सत्र न्यायालयों में 102 व्यक्तियों को मृत्युदंड की सजा दी गई, जबकि वर्ष 2018 में यह संख्या 162 थी। इससे प्रतीत होता है कि मृत्युदंड की संख्या में महत्वपूर्ण गिरावट हुई है, परंतु यदि आंकड़ों पर गहन विश्लेषण किया जाए तो पता चलता है कि यौन अपराधों के मामलों में मृत्युदंड की प्रतिशत में वर्ष 2018 के 41.35% के सापेक्ष वर्ष 2019 में 52.94% की वृद्धि हुई है। ठीक है, देखिए, वर्ष 2019 में सर्वोच्च न्यायालय ने 27 मामलों में मृत्युदंड पर सुनवाई की, जो वर्ष 2001 के बाद सर्वाधिक थी। देखिए, बात करते हैं डेथ वारंट की। देखिए, इसका जो होता है दंड प्रक्रिया संहिता 1973 के अंतर्गत 56 श्रेणियों में फॉर्म होते हैं। इसी में एक श्रेणी फॉर्म नंबर 42 है। इस फॉर्म नंबर 42 को ही डेथ वारंट कहा जाता है। इसे ब्लैक वारंट भी कहा जाता है। इसके जारी होने के बाद ही किसी व्यक्ति को फांसी की सजा दी जाती है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, कथक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथक उत्तर प्रदेश की ब्रजभूमि की रासलीला परंपरा से जुड़ा है।
इसे ध्रुपद एवं ठुमरी गायन के माध्यम से व्यक्त किया जाता है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? देखिए दोनों ही स्टेटमेंट सही है। ठीक है। देखिए कथक अभी चर्चा में क्यों है? अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में आधिकारिक सांस्कृतिक कार्यक्रम के दौरान कथक कलाकार मंजरी चतुर्वेदी को कव्वाली के साथ कथक का प्रदर्शन करने से रोक दिया गया, जिसकी वजह से यह चर्चा में है। देखिए मंजरी चतुर्वेदी मशहूर सूफी व कथक नृत्यांगना है। इनका ताल्लुक लखनऊ घराने से है, जो देश भर में गंगा जमुना तहजीब के लिए जाना जाता है। बात करते हैं कथक की। देखिए कथक उत्तर प्रदेश की ब्रजभूमि की रासलीला परंपरा से जुड़ा हुआ है। इसमें पौराणिक कथाओं के साथ ही ईरानी एवं उर्दू कविता से ली गई विषय वस्तुओं के नाट्य रूप का प्रस्तुतिकरण किया जाता है। देखिए भारत के शास्त्रीय नृत्यों में केवल कथक का ही संबंध मुस्लिम संस्कृति से रहा है। इसे ध्रुपद एवं ठुमरी गायन के माध्यम से व्यक्त किया जाता है। देखिए लखनऊ घराने की बात करते हैं। लखनऊ घराना भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैली कथक के कलाकारों से जुड़ा प्रसिद्ध घराना है। इसका उदय अवध के नवाब वजीद अली शाह के दरबार में हुआ था। लखनऊ घराने के नृत्य पर मुगल व ईरानी सभ्यता के प्रभाव के कारण यहाँ के नृत्य में सिंगारीकृत के साथ साथ अभिनय पक्ष पर भी विशेष ध्यान दिया गया। वर्तमान में पंडित बिरजू महाराज इस घराने के मुख्य प्रतिनिधि माने जाते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, निवेश और विकास पर मंत्रिमंडल समिति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस समिति की अध्यक्षता भारत के वित्त मंत्री करते हैं। इसका गठन मई 2019 में किया गया था। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? देखिए जो इसका स्टेटमेंट सेकंड है वो सही है। देखिए इस समिति के अध्यक्ष जो होते हैं भारत के प्रधानमंत्री होते हैं और इसकी जो स्थापना हुई थी, गठन हुआ था, वो हुआ था मई 2019 में। देखिए अभी हाल ही में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में निवेश और विकास पर कैबिनेट समिति ने गैर योजना व्यय में 20% की कटौती करने का निर्णय लिया है। देखिए समिति ने वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग में से खर्च कटौती के संबंध में आवश्यक कार्रवाई करने को कहा है तथा सभी मंत्रालय को घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय यात्रा, भोजन, वाहनों की खरीद, प्रदर्शनियों, मेलों, सेमिनारों और सम्मेलनों पर होने वाले फिजूल खर्च को 20% तक कम करने का निर्देश दिया है। देखिए यह पहली बार नहीं है कि जब सरकार ने खर्च की युक्ति संगत बनाने का प्रयास किया है। इससे पहले अक्टूबर 2014 में व्यय विभाग ने अन्य विभागों से गैर योजना व्यय में 10% की कटौती करने के लिए कहा था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, नलबाना पक्षी अभयारण्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नलबाना पक्षी अभयारण्य महाराष्ट्र में स्थित है। इसे वर्ष 1998 में पक्षी अभयारण्य घोषित किया गया था। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही नहीं है? देखिए दोनों ही स्टेटमेंट सही नहीं है। ठीक है। देखिए नलबाना पक्षी अभयारण्य अभी चर्चा में क्यों है? नलबाना द्वीप पर प्रवासी पक्षियों की जनगणना रिपोर्ट में बताया गया है कि इस वर्ष यहां प्रवासी पक्षियों की 102 प्रजातियों के लगभग 4,06,368 पक्षी पहुंचे हैं, जिसकी वजह से यह चर्चा में है। देखिए उड़ीसा भाषा में नलबाना का अर्थ है घास से ढका हुआ द्वीप होता है। देखिए नलबाना पक्षी अभयारण्य उड़ीसा के चिल्का झील के बीच में स्थित है। देखिए मानसून ऋतु में झील में जल की अधिकता के कारण यह द्वीप जो है डूब जाता है। यह पक्षी अभयारण्य 15.53 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है। नलबाना पक्षी अभयारण्य शीत ऋतु में आर्कटिक और उप आर्कटिक क्षेत्रों में आए प्रवासी पक्षियों के रुकने का एक उक्त स्थान है। देखिए इसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत वर्ष 1978 में पक्षी अभयारण्य घोषित किया गया था। चलिए दोस्तों पिछले वीडियो में पूछे गए क्वेश्चन के आंसर्स को देखते हैं। हमने आपसे पूछा था क्वेश्चन नंबर 1, कैडबेरिक अंग दान में किस राज्य ने सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार जीता? इसका सही जवाब है तमिलनाडु। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 2,
2019 के लिए बैलोन डियोर किसने जीता? इसका सही जवाब है लियोनेल मेसी ने। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 3। भारत का पहला समुद्री संग्रहालय किस स्थान पर स्थापित किया गया है? इसका सही जवाब है लोथल में। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।